बिलारी में श्री मनमोहन शर्मा बैजी पब्लिक स्कूल सीनियर सेकेंडरी विद्यालय के छात्र छात्राओं ने स्कूल मार्ग की जर्जर सड़क को लेकर धरना प्रदर्शन किया था। इस पूरे घटनाक्रम को भारती सिटी अपडेट ने अपने समाचार पत्र, डिजिटल प्लेटफॉर्म और न्यूज चैनल पर प्रमुखता से प्रसारित किया। खबर प्रसारित होने के 24 घंटे भीतर नगर पालिका अध्यक्ष रघुराज सिंह यादव ने मामले का संज्ञान लिया और जर्जर सड़क के निर्माण कार्य की शुरुआत करा दी। सड़क निर्माण शुरू होने के बाद छात्रों, अभिभावकों और विद्यालय स्टाफ में खुशी का माहौल है। विद्यालय परिवार ने भारती सिटी अपडेट का आभार व्यक्त करते हुए कहा कि उनकी आवाज को मजबूती से उठाया गया, जिसका सकारात्मक परिणाम देखने को मिला है। यह छात्रों की एकजुटता और प्रशासन की त्वरित कार्रवाई का उदाहरण है।